तो उसको खोने का अगर अफसोस करूंगा तो मेरा एटीट्यूड बुरा मान जाएगा मेरी जान। महेश दल्ले बेड़ा गल्ले बहनी बाप तेरा नल्ला है। हर बियर के ऊपर आने वाले पतले ढक्कन तू अपने एटीट्यूड को ना घुंगली बना के गांड में डाल दे, उसको कोई अच्छा सा मिल जाएगी। बात तो सही है। राजपाल यादव वाला डायलॉग का याद आ गया। खाने को चना नहीं पिछवाड़ा मांगे जायफल, और तनखा है 350 रुपए और जेब में है राइफल। एक राइफल गांड में से आन निकल जाएगी।